हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कई सारे फ्रेंड्स ऐसे हैं जो कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे कि सर कास्ट कश्मीर में जो पोस्ट्स निकली थी असिस्टेंट कम टाइपिस्ट की, उनका एग्ज़ाम कब होने वाला है। और कई लोग ऐसा भी पूछते हैं कि उनका टाइपिंग टेस्ट कब होने वाला है। दोस्तों, सबसे पहली बात ये कि इसका पहले टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद इसका रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है। तो आज का अपडेट ये है कि कास्ट कंट्रोलर के साथ कांटेक्ट हुआ है मेरा। उनको मैंने मेल किया था, उन्होंने रेस्पॉन्ड किया है कि इसका एग्ज़ाम होने वाला है जनवरी के महीने में। मैंने उनसे ये भी पूछा है कि सर किस हफ्ते में होने वाला है, किस वीक में होने वाला है ये एग्ज़ाम। तो वीक का तो उन्होंने बोला नहीं कि फर्स्ट या लास्ट वीक में होगा, उन्होंने बोला जनवरी के महीने में होगा। तो उनसे मैंने ये भी पूछा था कि इट्स चिली कोल्ड, इट्स शिवरिंग कोल्ड दीज डेज इन कश्मीर, बहुत सारी ठंड है कश्मीर में। तो उन्होंने बोला नहीं, जैसे हमें लगेगा ठीक है तो हम जनवरी के महीने में ही इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कर देंगे। बाकी दोस्तों, चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ज़रूर।